सो हेलो गाइस, कैसे हो? होप सो सब ठीक ही हो। तो जैसा कि आपको थंबनेल में देख ही गया होगा, आज हमारे पास MI Band 5 स्मार्ट है। तो चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं इसका फर्स्ट इंप्रेशन कैसा है। सबसे पहले तो MI की जैसे कि पैकिंग दिख ही रही है, यूजुअल ऐसी ही होती है उसकी, ऑरेंज कलर की। बाकी कुछ खास तो है नहीं। बाकी सामने फ्रंट में इसके बारे में लिखा हुआ MI स्मार्ट बैंड। तो जैसे कि रियल टाइम हार्ट रेट मॉनिटर, वाटर प्रूफ अप टू 50 एम, मैग्नेटिक चार्जिंग। तो चलो अनबॉक्स करके देखते हैं कैसा। जैसे कि आपको दिख ही रहा है यहाँ पे, सबसे पहले तो अपना बैंड ही आ जाता है। इसको थोड़ी देर रखते हैं साइड पे। तो बॉक्स कंटेंट में देखते हैं क्या क्या है। और ये तो अपनी यूज़र मैनुअल है एज यूजुअल। किसी को पढ़ के अगर सेटअप करना तो ये बहुत अच्छा हेल्प करेगा आपके लिए। जैसे कि बताया वो चार्जिंग केबल, विश बैंड वगैरह तो पढ़ लेना अगर किसी को ज़रूरत होगी। नहीं बाकी तो ऐसे। तो चलो बॉक्स के अगले कंटेंट पे जाते हैं, देखते हैं आगे और क्या है इसमें। मतलब अडाप्टर तो नहीं मिलता इसमें। तो ये अपनी USB होती है, इसको तो अपने अडाप्टर पे लगा के चार्ज हो ही जाएगा वैसे तो। ये मैग्नेटिक वाला है। सिंपल, मतलब नीचे रखेंगे तो अपने आप मैग्नेटिक कनेक्ट हो जाएगा। ये है अपना बैंड, देखते हैं कैसा है। पैकिंग तो ठीक ही है, नॉर्मल जैसे होती है। स्क्रीन साइज पहले से इंक्रीज किया हुआ है इन्होंने। ये हार्ट रेट मॉनिटर वगैरह और ये अपना चार्जिंग। तो चार्जिंग को जैसे बताते हैं ऐसे लगेगा, तो सिंपल ऐसे लग जाएगा। इसको मेरा सिंपल नॉर्मल इस लगे अपने आप पैके लेगा इसको। इसको हमने अडाप्टर के साथ कनेक्ट करना है। चलो जैसे कि अब इसकी अब सेटअप इसको शुरू करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको चार्जिंग पे लगा देना है इसको। सबसे पहले फर्स्ट सेटअप के लिए इसको ऑन करने के लिए चार्जिंग के साथ इसको लगाना पड़ता है। तो जैसे कि हमें पता है इसका मैग्नेटिक है, ईजीली जैसे कनेक्ट हुआ तो ये ऑन हो जाएगा। देखा, जैसे कि आपको दिख ही रहा है ये ऑन हो चुका है। अच्छा, इसको फिर आगे सेटअप करने के लिए उसको एक बार चार्जिंग पे लगाने के बाद इसका प्ले स्टोर में MI फिट बैंड करके ऐप होता है, उसको हमें डाउनलोड करना है। इजीली सर्च करने पे मिल जाएगा MI फिट। इंस्टॉलिंग हो रहा है। जैसे कि हमें पता है इसको ऑन होने के बाद इस पर हमें अपनी लैंग्वेज सेट करनी पड़ती है। तो हमें इस पर इंग्लिश पे क्लिक किया और आगे सिलेक्ट कर दिया। वी हैव टू पेयर फर्स्ट। तो पेयर करने के लिए जैसा कि बताया था कि MI फिट ऐप डाउनलोड करना है, उसको ओपन करेंगे। तो हमने इधर ऐड करना अकाउंट, मतलब डिवाइस ऐड करना है। तो बैंड पे क्लिक करेंगे, ये हमारा MI बैंड है। ओके, गॉट इट। लोकेशन ब्लूटूथ ऑन करना पड़ेगा इसके लिए।
तो वो सर्च कर रहा है एम आई बैंड का। हाँ, जैसे कि इसमें प्ले रिक्वेस्ट आ गई, जैसे हमें बैंड में दिख रहा है, ये देखो। तो हमें इसको एक्सेप्ट करना है और पेड सक्सेसफुली हो जाएगा। ये जब तक हो रहा था मैं वॉच करके बोलता हूँ कैसे है। ये टाइम वगैरह ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा, और अगर इसके वॉच फेसेस हमने चेंज करना है तो इसको लॉन्ग प्रेस करना है, तो फिर उसके बाद हम चेंज कर सकते हैं ऐसे स्वाइप करके। इसमें बैंड में कम ही होते हैं, फिर हम आगे जाके इसमें डाउनलोड भी कर सकते हैं इसको। जैसे ये बताया डिज़ाइन बैंड डिस्प्ले, फिर इसके बाद कस्टमाइज शॉर्टकट्स। हम शॉर्टकट्स कुछ भी म्यूज़िक वगैरह प्ले करना है, पॉज करना है, हम ये भी इसमें हैंडल कर सकते हैं। फिर रिमोट शूटिंग कंट्रोल। हाँ, इसमें अगर हमें मतलब अपना फ़ोन पे क्लिक मतलब फ़ोटो क्लिक करनी है तो बैंड के थ्रू हम फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं। तो फिर उसके बाद 11 एक्टिविटीज़ है इसमें इंक्लूडेड, ये अपना सब जिसको एक्सरसाइज के लिए मतलब तो उसमें हेल्प करेगा, इंडोर और आउटडोर दोनों में से जो मर्जी एक्सरसाइजेज हो। और ये अपना सफ़र फ्रॉम स्ट्रेस, ये हमारा स्ट्रेस भी बताएगा कि कितना आपको स्ट्रेस है कितना नहीं। और बैटरी, जैसे कि बैटरी मेरे बैंड की लो शो कर रहा है ये। इनकमिंग कॉल की अगर हमें नोटिफिकेशन ऑन करने तो इधर सिंपल जाके सेटिंग्स में मोबाइल की इनकमिंग कॉल को हमें इधर ऑन करना है, अलाउ करना है सबसे पहले। तो इसको अलाउ करेंगे तो हो जाएगा, ये हो गया। इवेंट्स भी हम इसमें वो कर सकते हैं रिमाइंड, जैसे कि इसमें नोटिफिकेशन आ रही बैटरी चार्ज का। इसको अगर हम स्लाइड करेंगे स्टेटस आ जाएगा ऑप्शन, फिर उसके बाद PAI, फिर उसके बाद हार्ट रेट आ जाएगा, और इसके बाद नोटिफिकेशन अगर हमारी कोई भी आएगी तो वो यहाँ पे शो होएगी। फिर उसके बाद स्ट्रेस, हमारा कितना स्ट्रेस है ये वो भी बता देगी, ब्रीथिंग भी बता देगी, इवेंट्स वगैरह अगर कुछ रिमाइंडर सेट करना तो वो यहाँ पे शो होगा, वेदर भी बता देगी, और अपना वर्कआउट्स में काफ़ी ऑप्शन है इसमें, ये आउटडोर वगैरह ये सारे। फिर मोड्स में जाके ये DND वगैरह, कैमरा, म्यूज़िक, स्टॉप वॉच, टाइमर, फाइंड डिवाइस, सब सेटिंग्स। जैसे इसमें ऊपर दिख रहा है टॉप पे, जैसे स्टेप्स का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर अगर हम क्लिक करेंगे तो ये हमारा डिस्टेंस ट्रैवल टोटल बता देगी, कैलोरीज कितने बर्न हुए हैं टुडे, येस्टरडे, वेडनेसडे, ट्यूसडे। फिर डेज़ के हिसाब से भी ये शो कर देगी वीक का। इसमें बैटरी स्टेटस भी इसका सामने ही शो होगा, जैसे कि इसमें 4 दिखा रहा है, 4% बैटरी है। सो चलो बस यही है। और इसमें एक और ऑप्शन होता है अपने सेटिंग्स में जाके, इसमें जैसे कि अभी मतलब हम टच करके ऑन कर रहे हैं, इसमें एक और ऑप्शन होता है, वो हम मतलब रिस्ट को फ्लिप करेंगे जैसे तो ये उसके साथ ऑन हो जाएगी, मोशन सेंसरशिप नाम का। तो उसको हम इधर से सेटिंग्स में जाके इसको ऑन करना होता है। ये जैसे कि सामने दिख रहा है आपको, ये लिफ्ट व्रिस्ट टू व्यू इन्फॉर्म, तो इसमें हमें बस इसको ऑन करना है यहाँ पे ऑल डे बस। तो जैसे हमने इसमें कर दिया तो इसके बाद हम बैंड में आते हैं, ये जैसे हम करने लगे अभी ये फ्लिप, ये हो गया ऑन। एक बार फिर से ट्राई करते हैं, जैसे ये बंद हो गया तो ये काफ़ी अच्छा रहता है, मतलब बार बार टच करने से अच्छा है कि एक बार मतलब ये फ्लिप करोगे तो अपने आप ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा।
Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Happier tonight. Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Happier tonight. Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a. Every time we say goodbye, we all know that it's a lie. I just wanna be happy. The night has come, it's cold and losing my control. Your light is gone, and lonely darkness fill my soul. I wish that you could save me from my isolation. It's way too complicated. Let's stop this conversation. Let's stop this conversation. We got no relation. It's crazy. Stop these conversations.